वेल गुड मॉर्निंग गाइस। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैं इस टाइम अपने कॉलेज से बाइक लेकर सर की निकल रहा हूँ सर्विसिंग करवाने के लिए, क्योंकि इसकी कुछ पार्ट्स खराब हो चुके थे जो कि सर ने मुझे कहा था कि रिपेयर करवा देना फटाफट ले जाके। तो रास्ते में मुझे ये एमडी लोकोमोटिव दिखा जो कि काफी अच्छा लग रहा था, तो इसको भी मैं रिकॉर्ड करते हुए निकल लेता हूँ सीधे होंडा के शोरूम में। और यहाँ पर आने के बाद फटाफट लेके जाते हैं स्कूटी और यहाँ पर नंबर लगवा लेते हैं। सर को भी कॉल करके बुला लेते हैं और यहाँ पर कुछ स्पेयर पार्ट्स की कमी पड़ रही थी तो सर मुझको लेके जाते हैं वहाँ पे, खरीद के फटाफट दे देते हैं और मैं यहाँ पर लाके इन भैया को थमा देता हूँ। और ये भैया जल्दी से जल्दी इसको ठीक करने की कोशिश करने लगते हैं। 10-15 मिनट के अंदर ये सारा काम फिनिश हो जाता है और सर की बाइक धुलवा कर मैं और धीरज वापस कॉलेज के लिए निकल लेते हैं। ऑलराइट गाइस, आज का सर का ये काम दिया हुआ मैंने पूरा कर लिया अपने दोस्तों के साथ। आई होप आप लोग को थोड़ी बहुत अच्छी लगी होगी वीडियो। मिलते फिर किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।